हेलो दोस्तों, आज मैं आपको कपटेप एसडी टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो नीपोड कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। जिस किसी को भी सर्दी, खांसी आदि की समस्या हो, वो इस टैबलेट का प्रयोग कर सकता है। कोई भी दवा का प्रयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। ये वीडियो जानकारी पर्पज से बनाया गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।